हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्त, आज हम AF का 6283 एम्पलीफायर रिपेयर करके देखेंगे। इसका प्रॉब्लम पहले देख लेते हैं। The Bluetooth device is ready to pair. दोस्त, इसका पहले प्रॉब्लम इसका बीटी बोर्ड से बुरी तरह से नॉइज़ आ रहा है। इसका दूसरी प्रॉब्लम सॉन्ग प्ले करके देख लेते हैं। रिपेयर करने से पहले देख लेते हैं इसका अंदर क्या क्या है। जीरो पावर ट्रांसफार्मर है। 6283 सिंगल इनपुट आईसी है। ये आईसी मिनिमम 6 वोल्ट और मैक्सिमम 15 वोल्ट पर इनपुट पावर सप्लाई से चलता है। ये आईसी 9 वोल्ट पे 2.5 वाट और 12 वोल्ट पे 4.6 वाट तक 8 ओम पे आउटपुट देता है। इसका साउंड का प्रॉब्लम पहले सॉल्व करने के बाद बीटी बोर्ड का जो नॉइस हो रहा है उसका सलूशन निकालेंगे हम। पावर देने के बाद इसका वॉल्यूम से डायरेक्ट शॉर्ट करके मेन बोर्ड पे इनपुट दे के देखेंगे साउंड चेंज होता है कि नहीं। वायर की मदद से बीटी बोर्ड का आउटपुट और 6283 का इनपुट में हम शॉर्ट करके देखेंगे साउंड का क्या रिएक्शन होता है। डायरेक्ट इनपुट देने के बाद भी साउंड का कोई चेंज नहीं हो रहा है। हो सकता है कोई वॉल्यूम पे ग्राउंड का शॉर्ट हो गया, इसलिए चेंज नहीं हो रहा है। हम तीनों नया वॉल्यूम लगा देंगे, उसके बाद देखेंगे। फ्रेंड्स, ऐसे टॉपिक में नया नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए मेरा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वीडियो रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम जरूर रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना भूलना मत। दोस्त, आपका एक लाइक मेरा नया नया वीडियो बनाने का इंस्पिरेशन है। हम पुराना पोटेंशियल मीटर रिप्लेस करके तीनों 100 का पोटेंशियल मीटर लगा दिया। इसका दूसरी प्रॉब्लम था नॉइस। बीटी बोर्ड पुराना होने के बाद ऐसा नॉइस क्रिएट होता है। नॉइस हटाने के लिए कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाना ही पड़ेगा दोस्त, क्योंकि नॉइस साउंड क्वालिटी को बिगाड़ देता है। बीटी बोर्ड का इनपुट 5 वोल्ट पावर सप्लाई में हम 1 ओम सपोर्ट रेजिस्टेंस लगा के चेक करके देख लेंगे। 1 ओम्स रेजिस्टेंस में नहीं होगा तो उससे भी ज़्यादा ओम्स का रेजिस्टेंस लगा के चेक करना पड़ेगा। ओम्स रेजिस्टेंस लगाने के बाद भी साउंड का कुछ चेंज नहीं हुआ। इसके बाद मेरे पास 33 ओम्स रेजिस्टेंस है, ये मेरे आखिरी रेजिस्टेंस है, हम इसको लगा देंगे, देखते हैं क्या होता है। 33 ओम्स से नॉइस नहीं हटेगा तो इससे ज़्यादा ओम्स का रेजिस्टेंस लगाने से नॉइस हट जाएगा।
फिलहाल मेरे पास और ज़्यादा वैल्यू का रेजिस्टेंस नहीं है, इसलिए इसी से काम चलाना पड़ेगा। दोस्त नॉइस पूरा नहीं हटा, पर पहले जैसे नहीं रहा, थोड़ा कम हुआ है। आपका ऐसा प्रॉब्लम हुआ है तो इससे ज़्यादा वैल्यू का रेजिस्टेंस लगा के कोशिश कीजिए। उससे नहीं होगा तो उससे ज़्यादा ओम्स का रेजिस्टेंस लगा के कोशिश कीजिए, जरूर हट जाएगा। नॉइस फिर मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय।